अच्छा, कई बार जो है ना वो बाइक पे एक ये इशू आता है कि जैसे ही हम इग्निशन स्विच ऑन करते हैं, ठीक है, न्यूट्रल की लाइट ऑन नहीं होती। अगर हमारी बाइक न्यूट्रल में हो, ठीक है, अब यहाँ पे देखें रीडिंग आपके सामने है। बाइक मैंने अभी तकरीबन 2 मंथ पहले न्यू लिया था। तो इतनी जल्दी ज़ाहिर सी बात है बैटरी का इशू तब बनता है कि बैटरी वीक हो या उसमें वाटर लेवल जो है वो मेंटेन ना हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखें कि मैं स्विच ऑन कर रहा हूँ, ठीक है, न्यूट्रल की लाइट भी जल रही। अगर मैं इंडिकेटर भी ऑन करता हूँ तो ये देखें कोई भी जो है ना लाइट ऑन नहीं हो रही। इवन कि मैं ऑन कर रहा हूँ, ठीक है, ये देखें डबल ऑन मेरा स्विच यहाँ पे लगा है लाइट के लिए, फॉग लाइट के लिए, लेकिन कुछ भी नहीं है, ठीक है जी। ये देखें, हाँ जी, अगर मैं इसको आपको स्टार्ट करके दिखाऊँ तो ये देखें, ये भी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, न्यूट्रल की लाइट आपके सामने है। इंडिकेटर भी ऑन हो रहा है, न्यूट्रल की लाइट भी आपके सामने है, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ से इंडिकेटर बंद करता हूँ तो ये इस फॉल्ट के लिए आप लोगों ने परेशान नहीं होना। आपने क्या करना है कि आपने चाबी निकालनी, ठीक है, उसके बाद आपने साइड जो केस है उसको आपने खोलना है, ठीक है। ये देखें, अच्छा, साइड को आपने इस तरह थोड़ा सा पुश करके और ये देखें इस तरफ घुमाना और इस साइड आपकी जो है वो ओपन हो जाएगी। इसके साइडों पे दोनों लॉक पे रबड़ इंस्टॉल होते हैं, ठीक है। आपने बड़े एहतियात से इसको उतारना है। उतार के आपने इसको इस पोजीशन में जो है ये देखें ऐसे रखना है, ठीक है। उल्टा रखेंगे तो स्क्रैचेस वगैरह पड़ जाएंगे। आपने इस पोजीशन में रखना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ। देखें, इशू जो है ना वो इशू कहाँ पे आता है कि सबसे पहले आपने ये चेक करना है, ठीक है, कि इसका फ्यूज़ तो नहीं ख़राब, क्योंकि फ्यूज़ ही अक्सर ख़राब होता है, ठीक है। ये देखें, अब मैं फ्यूज़ को निकाल लेता हूँ, लाइक ये देखें, ठीक है। इसको मैं ज़रा यहाँ पे रखता हूँ। ये देखें, फ्यूज़ जो है वो हमारा ख़राब है। ये देखें, आपको अगर नज़र आ रहा हो तो ये तार इसकी देखें, तार जो है वो प्रॉब्लम कर रही है। ये देखें, और ये स्ट्रेट होती है और इसमें ये देखें ये टूट कर शीशे के साथ लगी है, ठीक है। हम लोग इसका फ्यूज़ चेंज करके देखते हैं। मैं अपनी बाइक का जो सामान और टूल किट है यहाँ पे मैंने एक डब्बी रखी थी और इसको हम लेके चलते हैं बाहर। ये देखें, ये वो फ्यूज़ है जो बाइक के अंदर से निकला है, ठीक है। और ये जो डिब्बी है इसमें पड़े हुए हैं दूसरे फ्यूज़, ठीक हो गया। ये देखें, ये वाला वो फ्यूज़ है, ठीक है, बाइक का जो ख़राब हुआ है। ये देखें, आपको इसके तार नज़र आ रही होगी कि तार बेंड हो चुकी है टूटने के बाद और हीट होने के बाद। यहाँ पे मेरे पास मैंने फ्यूज़ अपने पास रखे हुए थे, तो ये देखें, ठीक है। ये वाला जो फ्यूज़ है ये उससे साइज़ में छोटा है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये फ्यूज़ ये वाला जो है ये बाइक से निकाला है और ये जो है अभी मेरे पास जो पड़े हुए हैं
वो है। ये इससे साइज़ में थोड़ा सा छोटा है, लेकिन प्रोटेक्शन के हिसाब से ये ज़्यादा अच्छा है। ये शॉर्ट सर्किट पे लाइक कोई भी चीज़ शॉर्ट होती है तो ये ज़्यादा बेहतर प्रोटेक्शन करता है, ठीक है। लेकिन ये पतरी में थोड़ा सा लूज़ रहता है, तो इसके लिए मेरे पास एक थोड़ा सा बड़ा पड़ा हुआ है, ठीक है। ये जो है वो मैं यूज़ करूँगा। इसमें आप देख रहे हैं कि पतरी जो है मोटी है। ये तकरीबन 10 एम्पेयर के लिए इस्तेमाल होता है, और उस पर यहाँ पे लिखा हुआ भी होगा, ये देखें 10 एम्पेयर, ठीक है। ये फ्यूज़ फ़िलहाल मैं लगाऊंगा क्योंकि मेरे पास इस साइज़ का 5 एम्पेयर का जो है वो फ्यूज़ नहीं है, और इसकी अभी ब्रांडिंग भी नहीं हुई, ये बाइक के साथ जेन्युइन ही आया था। तो इसको जो है मैं फ़िलहाल लगाऊंगा अपनी बाइक में, फिर कुछ टाइम बाद मैं इसे इस तरह वाला ला के नया इसके साथ का और उसमें वापस इंस्टॉल कर लूँगा। फ़िलहाल टेम्परेरी मुझे इसकी ज़रूरत है, और मैं ये भी अपनी बाइक में चेक करूँगा कि शॉर्ट सर्किट क्यों हुआ है, किस चीज़ की वजह से हुआ है, और ये फ्यूज़ जो है ये ख़राब क्यों हुआ है। तो इसको इंस्टॉल करते हैं। बैटरी वाली साइड पे हम लोग आते हैं। हम लोग पहले इसको इसकी जगह पर प्लेस करते हैं जहाँ पर इसकी जगह है। ये बैटरी से जो तार आ रही है ये बैटरी की आउटपुट है, और यहाँ पे इसका ये आप देख रहे हैं कि थिम्बल एक लगा हुआ है, मेल फीमेल जिसको कहते हैं। और यहाँ पर ये इसकी कनेक्टिविटी है। फ्यूज़ को हम लोग इस तरीके से इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। दोनों तरफ हमने अच्छे तरीके से फ्यूज़ प्रेस कर देना, ये देखें, ठीक है। बस आपने ये चीज़ का ध्यान रखना है कि फ्यूज़ प्रॉपर इन दोनों जैकेट में कनेक्ट हो पत्रियों के साथ, और ये अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक से बैठ जाए। उसके बाद हम इसको बंद कर देंगे, ठीक है। इसको वापस अपनी इस जगह पे लगा कर साइड बंद करने से पहले जो है वो हम इसको वेरीफाई कर लेंगे इग्निशन ऑन करके कि हमारा फ्यूज़ काम कर रहा है या नहीं, ठीक है। वापस चलते हैं अपने इग्निशन स्विच की तरफ, और यहाँ पे जो है ये मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। और आप ये देखें, ये न्यूट्रल की जो लाइट है ये ऑन हो चुकी है। इट मीन्स कि प्रॉब्लम हमारे फ्यूज़ का था, ठीक है। अब अच्छा जी, आपने फिर फ्यूज़ लगाने के बाद जो है ना, आपने इसका जो केस है उसको वापस लगा देना। जो कवर है साइड का, ये जिस तरह मैं लगा रहा हूँ, ये देखें, इसको जो है आपने वापस फिट कर देना है, ठीक हो गया। और उसके बाद इसको उसी तरीके से जो है वो आपने लॉक कर देना है। ये देखें, पुश करके देख लेना है, और इसको थोड़ा सा पुश करके रोटेट करके आपने छोड़ देना है, ठीक है। इस वीडियो में हमने ये देखा कि किस तरह बैटरी के करंट की सप्लाई पूरे बाइक में ख़त्म थी, और हमने एक फ्यूज़ के बदलने पे उस करंट की सप्लाई को दोबारा से ठीक कर दिया। ये मसला क्यों हुआ, कहाँ पर नेगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल आपस में शॉर्ट हुए जिसकी वजह से फ्यूज़ जल गया, तो इस मसले को इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और ट्रेस आउट करेंगे। तो जो चैनल पे न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में हम इस चीज़ को जो है वो देखेंगे कि ये प्रॉब्लम क्यों आई। अपने दोस्तों के साथ ये चैनल शेयर करें, और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।